हुआ। ये अभी ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है, मैं बोला है ना। आप सब आई होप गाइस आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। सो भाई लोग हर बार की तरह गाइस इस बार भी निकल चुके हैं घर से एक नई सी ब्लॉग वीडियो बनाने के लिए। सो भाई फुल कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहना। और गाइस आज मैंने लगाया हुआ है बनी हेलमेट, तो भाई आज रिएक्शंस आना तो बनते हैं गाइस, सुपर रिएक्शंस आएंगे गाइस, तो फुल कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहना। और गाइस पब्लिक के जो इतने ज़्यादा रिएक्शंस आने वाले गाइस आज इस ब्लॉग में बता नहीं सकता मैं, बिकॉज गाइस बनी हेलमेट बोकारो में शायद ही किसी के पास से गाइस नहीं है, मुझे जहाँ तक पता है। और ये हेलमेट देख के गाइस ये शॉकिंग रिएक्शंस आने वाले हैं गाइस काफ़ी ज़्यादा। तो भाई चलिए दिखाते हैं आप लोगों को कि रिएक्शंस कैसे आते हैं। फुल कंटिन्यू गाइस बने रहना एंड ब्लॉग को एंजॉय करना, बहुत अच्छा लगेगा। तो भाई फाइनली अभी काला पत्थर पहुंच चुके हैं पानी टंकी, और हाईवे में पहुंच कर थोड़ी सी खींचेंगे अपनी बाइक को। भाई बनी हेलमेट पहन के गाइस थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, हवा में उड़ने लगती है ना, इसी कारण से ज़्यादा स्पीड नहीं चला पा रहे। 1 minute 37 seconds later. Oh shit! Huh? Wow! Hey! Oh shit! Huh? Wow! हुआ पार्टी हुआ। भाई इतने की हॉर्न लगा रहा है, ऐसा भाई मिल चुका है भाई अभी ऐसा, ठीक है चल आगे जा रहा है क्या? हेलमेट ऑनलाइन खरीदे, ऑनलाइन ऑनलाइन मंगाया? हाँ धनबाद में मिल जाएगा भाई, बोकारो में नहीं, ये एक्सोर का हेलमेट है ना, है नेता है। तुम लेना चाहता हो इसलिए पूछे नहीं। कवर लेना, ये कवर लेना चाहता है कि हेलमेट? मतलब दोनों साथ, दोनों हाँ हाँ दोनों लेना है। कवर का अलग से लगेगा तुमको, कितना नाम है इसका? कवर का 3000 लिया है, 3000 से और कोई सा भी हेलमेट में लगा सकते हैं आप। हाँ ऑनलाइन मिलेगा, ऑनलाइन बनी हेलमेट सर्च करना ना ऑनलाइन में, बनी हेलमेट। बनी हेलमेट। हाँ वही रिएक्शन चेक करो। मैं क्या करूँ फिर, जॉब छोड़ दूँ? हम लोग कभी नहीं देता है, हम नहीं देगा। नहीं भैया नहीं बेचेंगे अभी।